Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bless you. Bless your name, Lord. Bless your name, bless your name, bless your name. Hallelujah. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. Thank you, Holy Jesus. Thank you, thank you, thank you. Bless you, Jesus. Praise your name. Hallelujah. Bless you, Jesus. I praise your holy name, Lord Jesus. Lord, bless you, glorify you. Hallelujah. Lord Jesus, thank you. Lord Jesus, thank you. Lord Jesus of Nazareth. Thank you, Lord Jesus of Nazareth. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Shalom to everyone. Hallelujah. Lord, we bless your name. Lord, we magnify you. Lord, we magnify you. Lord, we magnify you. Magnify your name, Lord. We magnify your name, Jesus of Nazareth. Lift you up, Lord. Exalt you. We come before you, Lord, this morning. Excuse me. Lord, we pray for the fresh mikvah, that you cleanse us in the water of your word. Lord, that you cleanse us in the blood. The blood and the water that oozed out of your side when the spear was plunged. Gracious Lord, cleanse us with that water and with the blood. We pray for Tevila, for immersing us into the stream of the deep water. The deep fountain that flows, Lord, purge us. Cleanse me, Lord, in a fresh manner. Lord, cleanse us all in a fresh manner. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lord, wash us, Lord, wash us. In the blood, in the precious blood, Lord, wash us in the water of the word, Lord. Lord, wash everyone in the water of the word. Lord, wash everyone. Sanctify, Lord, consecrate and set us apart in your precious blood, Lord. Consecrate us, Lord. Consecrate us, Lord. Lord, consecrate, Lord, consecrate. Lord, cleanse in the blood, Lord, cleanse in the blood. Lord, cleanse in the blood. Lord, cleanse, cleanse in the blood, cleanse in the blood. Hallelujah. Changi tara dho de meri kar safai mainu kar tu paak sa baksh de sab bure aai. Hallelujah. Vangu fazal
रैम कर, तू है होते मेरे फसल नाल है। हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड जीसस। लॉर्ड जीसस, लॉर्ड जीसस, लॉर्ड जीसस, पोर द एनॉइंटिंग ऑन अस, द ऑयल ऑफ योर प्रेजेंस। तेरी हजूरी का तेल उंडेल खुदावन। तेरी पाक हजूरी का तेल खुदावन, तेरी पवित्र हजूरी का तेल उंडेल जिंदा खुदावन। तेरा धन्यवाद हो, तेरा धन्यवाद हो, तेरा धन्यवाद हो खुदावन। तेरा धन्यवाद हो जीसस, वी ब्लेस योर नेम। थैंक यू जीसस। आइए मेरे संग मिलके मेरी जान तेरी तिहाई तन मेरा खुश्क साई, मेरी जान तेरी तिहाई तन मेरा खुश्क साई, तुपने जमीन जलाई मैं भी हाँ तेरा तिहाया, पढ़ के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदा। मैं तैनू ढूंढा या रब मेरे खुदा, राती जदों मैं सोना तेरे ख्याली पौना, तेरे परांदे था मैं खुश रहना खुदाया, तड़के मैं तैनू ढूंढा या रब मेरे खुदा, तड़के मैं तैनू ढूंढा या रब मेरे खुदा, तड़के मैं तैनू ढूंढा या रब मेरे खुदा। हालेलुया,
Hallelujah. Lord, Lord, we come into your holy presence through the blood on the cross. Lord, I call upon the blood of the Lamb over everyone. Lord, I call upon the blood over everyone that is connected online. I call upon the blood. Sabhi Yeshu Masih ke lahu ko pukare. Jitne aap mere sang jude hue sabhi. Yeshu Masih tere lahu ko hum pukarte. Tere zinda lahu ko hum pukarte Yeshu Masih. तेरा लहू छुटकारे का लहू है, तेरा लहू प्रतिज्ञा का लहू है, वाचा का लहू है यीशु मसीह। तेरे लहू में चंगाई है यीशु मसीह, तेरे लहू में रिडेम्पशन है। लॉर्ड, द ब्लड इज द ब्लड ऑफ प्रोपिसिएशन, योर ब्लड इज द ब्लड ऑफ रिडेम्पशन। लॉर्ड जीसस, देयर इज Lord Jesus, there is no cleansing like your blood. There is no no cleansing like your blood. Khudaavand, tere khoon ki kudrat ko main kholta hu. Lord, I release the power that lies in the blood over each and every one that is connected right now. Your blood is the strongest pavilion of our soul, Lord God. Your blood, Jesus, is the refuge that the enemy cannot penetrate. Hallelujah. Your blood is a lofty tower. The righteous, when sees the disaster, runs right into the tower and is perfectly secure. Lord, Lord Jesus, no flying dart can touch us when we hide ourselves in the safe pavilion of the blood of the Lamb. So Lord, I release the blood right now. I release the blood. Lord, supernaturally, let the glorious blood of the Lamb be released over everyone. The blood of the Lamb. There is victory in the blood. There is victory in the blood. Hallelujah. There is power in the blood. There is anointing in the blood. This is the blood of our redemption. Hallelujah. Thank you, Father. The strongest, the most powerful weapon that you have given us is your blood. Lord, I release your blood right now, even over the United States of America. Lord, I release the blood over the remnant, over your loved ones, Lord. Many who are grieving to see this treacherous hijacking of democracy and making a mockery of the American election. Lord, Lord, I release your blood in the United States. I release your blood over President Donald Trump. I release your blood over him, over his wife, over his family, over his loved ones, Lord God. Lord, the world just wants to get rid of him. But if you put him there, Lord, if he's your choice, Lord, Lord, then no power can shake him. Lord Jesus, I pray that your mighty angels will wage war. Wage war. But he that is in us is greater than him that is in the world. Lord, let your power be unleashed. Let your power be unleashed. Lord God, I pray in the name of Jesus of Nazareth. I pray in the blessed name of Jesus of Nazareth. Lord, I pray for all these folks who are gathered online. Lord, I pray that the blood of the Lamb will begin to flow in their soul. Let the blood flow in our soul, Lord Jesus. Let your blood flow in my soul. Let the blood do the mikvah. Hallelujah. Hallelujah. The bodies of the fresh cleansing waters that are flowing. Mikvah, Lord, I pray for the mikvah. The mikvah with the blood of the Lamb. And I pray for Tavila, Lord, the deep immersion, hallelujah, into the cleansing waters. The deep immersion into the cleansing water. Father,
I pray that your angels are unleashed. Lord, your mighty warring spirits are unleashed. Lord, I bring everyone at the foot of the cross. Tere cruz ke paas lekar aata hun, jitne log is samay online hai. Tere cruz ke paas, Khudavan, jahan se jeevan ka dhara behta hai. Lord, I bring them to the foot of the cross, from where is flowing the fountain of life. Hallelujah. Tera dhanyavaad. Yeshu Masih, tera dhanyavaad, dhanyavaad, dhanyavaad ho. Yeshu Masih, tere naam ki mahima ho. Yeshu Masih, teri stuti ho. Yeshu Masih, tera dhanyavaad, dhanyavaad ho. Yeshu Masih, tere naam ki stuti ho. Yeshu Masih, tera dhanyavaad ho. Tera dhanyavaad ho. Tera dhanyavaad ho, dhanyavaad. Yeshu Masih, tera dhanyavaad ho. Tera dhanyavaad, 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 dhanyavaad. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Lord Jesus of Nazareth. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. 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 Tere lahu ki jai ho. Pavitra lahu ki jai ho. Yeshu Masih, tere pavitra lahu ki jai ho. प्रभु तेरे लहू को मैं छिड़कता हूँ एक एक जन के ऊपर तेरे खून में धो और शुद्ध करो तेरे लहू की कुदरत को खोलता हूँ खुदावन हालेलुया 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 हाले रबा लजा रजा गदला हालेलुया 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 तेरे लहू की जय हो तेरे लहू की जय हो तेरे लहू की जय यीशु मसीह हालेलुया खुदावंद नु उडीक दिदे आराम नल मेरी जान के ओस तो मेरी है उम्मीद ओ मेरी है चट्टान खुदा थी मेरी है नजात खुदा थी मेरी है नजात है ओस थी मेरी शान है वो उसकी मेरी शान खुदावंद मेरी पना है जोर मेरे दी चट्टान खुदावंद मेरी पना है जोर मेरे दी चट्टान खुदावन उड़ीक दीरे आराम नल मेरी जान आराम नल मेरी
वासुदेव तेरा आखो सब आसो देव ते रखो सब ए उम्मतो सदा ए उम्मतो सदा चुकावो दे अगे दिल के ओ है खुदा झुकावो यसु अगे दिल के यसु है खुदा। हालेलुया जीसस, लॉर्ड जीसस वी ब्लेस योर नेम, लॉर्ड जीसस वी ग्लोरीफाई यू, ग्लोरीफाई यू, ग्लोरीफाई यू, ग्लोरीफाई यू, ग्लोरीफाई यू, ग्लोरीफाई यू, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस ऑफ नाजरेथ, थैंक यू जीसस ऑफ नाजरेथ, thank you jesus of nazareth thank you jesus of nazareth thank you jesus of nazareth thank you jesus thank you jesus of nazareth thank you jesus of nazareth thank you jesus of nazareth Thank you, Jesus of Nazareth. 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 Blessed be your name, Lord. खुदावंद आज की सुबह तेरे नाम की महिमा तेरी स्तुति करते हैं। खुदावंद मैं एक एक जन जो इस समय ऑनलाइन है तेरा लहू छिड़कता हूँ, तेरे खून के साए के नीचे लेके आता हूँ। मैं अपने आप को, अपने घराने को भी तेरे खून के साए के नीचे लेके आता हूँ। तेरा लहू हमारा जीवन है, तेरा लहू हमारी बुनियाद है खुदावंद, तेरा खून हमारी लाइफ लाइन है यीशु मसीह। तेरे खून की बाचा से हमारा रोम रोम बंधा हुआ है खुदावंद। मैं अपनी रूह को, जिस्म को, जान को तेरे ब्लड कवनेंट के साथ बांधता हूँ खुदावंद यीशु मसीह। आई टाई माई सेल्फ टू द ब्लड कवनेंट, तेरे प्रेशियस ब्लड के साथ यहोशा हमशयाक, तेरे प्रेशियस ब्लड के साथ लॉर्ड यहोशा हमशयाक, आई बाइंड माई स्पिरिट सोल बॉडी to your precious blood. I bind my spirit soul body to your precious blood. I bind my spirit soul body to your precious blood. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Hallelujah. हालेलुया, यीशु मसीह का धन्यवाद हो। मैं वहीं से वचन को कंटिन्यू करता हूँ कल जहाँ से हम बात कर रहे थे। यीशु मसीह कहते हैं, हालेलुया, यीशु मसीह कहते हैं एफेसस की कलीसिया से, क्या कहते हैं कि हालेलुया, एफेसस की कलीसिया से क्या कहते हैं यीशु मसीह? रेवलेशन चैप्टर नंबर 2 प्रकाशित वाक्य 2 अध्याय 5 वचन, रिमेंबर देयरफॉर फ्रॉम व्हेंस थाउ आर्ट फॉलन, देख तू कहां से गिर गया है। जीसस इज सेइंग टू द चर्च, यू आर फॉलन, यू हैव फॉलन डाउन। द चर्च एट एफेसस, इतनी अद्भुत चर्च थी। 19 चैप्टर ऑफ एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स, 12 जवान खोजी थे प्रभु के, जो अपलूस के द्वारा प्रभु में आए थे, जिन्हें प्रेरित पलूस मिलता है। 19 चैप्टर ऑफ एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स, ही लेज हैंड्स ऑन देम एंड ही प्रेज फॉर देम एंड द होली स्पिरिट डिसेंड्स अपॉन देम, पवित्र आत्मा उनके ऊपर उतरता है। एक जबरदस्त कलीसिया का निर्माण होता है। प्रेरितों के काम 20 अध्याय को जब हम पढ़ते हैं तो प्रेरित पौलुस अंतिम समय उस कलीसिया से मिलता है और उसे क्या क्या बताता है। मैंने कल आपको बताया प्रेरितों के काम एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स के 20th चैप्टर में पॉल द अपोसल जब जा रहा है रोमन एम्पायर के आगे टेस्टमनी देने के लिए, गावस ने उसके लिए भविष्यवाणी की है दैट बॉन्ड्स एंड चेन्स आर अवेटिंग हिम। तो क्या कहता है, कहता है
पलूस क्या कहता है उनको, एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स, और उसका आप पढ़ लीजिए 18:20-18, एंड व्हेन दे वर कम टू हिम, ये एल्डर्स हैं चर्च के, एफेसस चर्च के एल्डर्स, दे केम टू मीट पॉल द अपोसल, तो पॉल क्या कहता है, तुम जानते हो कि जिस पहले दिन से मैं तुम्हारे बीच में आया, फर्स्ट डे आई केम इन एशिया एंड आफ्टर वट मैनर आई हैव बीन विद यू इन एट ऑल सीजन, मैं कैसे तुम्हारे बीच में रहा और मैंने कैसे सेवा की, सर्विंग द लॉर्ड विद ऑल ह्यूमिलिटी ऑफ माइंड, बड़ी दीनता से मैंने प्रभु की सेवा की है, विद टीयर्स आंसुओं के साथ की है, एंड टेम्पटेशंस विच बिफेल मी बाय द लाइंग इन वेट ऑफ द जूस, कैसे मुझे यहूदियों ने तंग किया है, मुझे मारना चाहते थे, जिन्होंने वाओ ली थी कि दे वॉन्ट टू किल मी, फिर भी मैं परसिक्यूशन में तुम्हारे बीच में रहा, आंसू बहा बहा के मैं प्रार्थना करता रहा, 20 वचन, हाउ आई केप्ट बैक नथिंग, ये होते हैं प्रभु के दास, दे डोंट होल्ड बैक एनीथिंग, दे पोर आउट देयर हार्ट, दे पोर आउट एवरीथिंग गॉड हैज गिवन देम, दैट वॉज प्रॉफिटेबल अन टू यू बट हैव शूड यू एंड हैव टॉट यू पब्लिकली, पब्लिकली सिखाया, एंड हाउस टू हाउस, घर घर में जाके कलाम सिखाया जाता था, पहली कलीसिया घरों में थी, हालेलुया, घर ही कलीसिया है, यीशु मसीह की जलाली कलीसिया की स्मॉलेस्ट यूनिट है फैमिली, एक परिवार एक छोटी यूनिट है, एक फैमिली के अंदर एक मनोरा जलता है, 7 कैंडलस्टिक जलती है एक एक परिवार के अंदर, हालेलुया, मनोरा जिसे लुकनिया कहते हैं ग्रीक में, एक एक फैमिली के अंदर जलना चाहिए, ये इंस्टीट्यूशनलाइज क्रिश्चियनिटी बनाई लोगों ने बाद में, पहले कलीसियाएं घर घर में होती थी, परमेश्वर दोबारा वहीं लौटा के ले जा रहा है, कलीसियाएं घर घर के अंदर, पति पत्नी परमेश्वर के याजक, उनकी संतान यहोवा की स्तुति करती है, हालेलुया, हर एक परिवार एक स्मॉलेस्ट यूनिट है यीशु मसीह की बॉडी की, घर घर में, कहता हाउस टू हाउस, टेस्टिफाइंग बोथ टू द जूस एंड ऑल्सो टू द ग्रीक, रिपेंटेंस टूवर्ड्स गॉड एंड फेथ टूवर्ड्स द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, तो क्या कहता है आगे पढ़ लीजिएगा, ये सारा आप पढ़िएगा प्लीज, कहता है संत पौलुस, कहता है 28 वचन में, इसके 28 में, टेक हीड देयरफॉर अनटू योरसेल्व्स एंड ऑल द फ्लॉक ओवर विच द होली स्पिरिट हैज मेड यू ओवरसीयर, ओवरसीयर कौन बनाता है झुंड के ऊपर, पवित्र आत्मा बनाता है, बहुत सारे लोग ओवरसीयर बने हैं लेकिन उन्हें पवित्र आत्मा ने ओवरसीयर नहीं बनाया, उनकी चर्च बॉडी ने, डीकन बॉडी ने, चर्च कमेटी ने, इंसानों के इंस्टीट्यूशन ने उनको लीडर बनाया है, लेकिन प्रभु की छाप नहीं है उनके ऊपर, यहां पे लिखा है होली स्पिरिट हैज मेड यू ओवरसीयर टू फीड द चर्च ऑफ गॉड, कलीसिया को खिलाइए, चरवाही कीजिए कलीसिया की, विच ही हैथ परचेज्ड विद हिज ओन ब्लड, जो यहोवा के खून से खरीदी गई, और देखिए भविष्यवाणी क्या कर रहा है 29 वचन में, फॉर आई नो दैट आफ्टर माई डिपार्टिंग शेल ग्रीवियस वुल्व्स एंटर इन अमंग यू नॉट स्पेयरिंग द फ्लॉक, तुम्हारे बीच में भेड़िए आएंगे, भेड़िए पता किसे कहा जाता था, भेड़ की खाल में भेड़िए, पुराने समय में गडरिए जो बहुत मोटी ताजी भेड़ होती थी, या जब वो मरती थी या काटी जाती थी उसकी स्किन को बड़े सिस्टमेटिकली उतारते थे, और उसकी पूरी की पूरी स्किन को गडरिया अपनी बॉडी पे धारण कर लेता था, और वो इंसान ऐसे लगता था जैसे भेड़ हो, उसकी खाल पूरी पहनी होती थी, उसका हेड भी, पूरा मुंह नाक सब चीजें बीच में निकाल ली जाती थी, तो ऐसे आएंगे भेड़ के रूप में भेड़िए, ये कौन है भेड़िए, वुल्व्स, ये हैं फॉल्स टीचर, दीज आर फॉल्स अपोसल्स, दीज आर फॉल्स प्रॉफिट्स, दे विल टेयर अपार्ट द बॉडी ऑफ क्राइस्ट, झूठी नबूवत करने वाले, झूठे पापा डैडी, झूठे अपोसल, झूठे शिक्षक जो परमेश्वर के कलाम की सच्ची शिक्षा नहीं देंगे, इसलिए बेड़ा गर्क हो रहा है कलीसियाओं का, और क्या कहता है, ऑल्सो ऑफ योर ओन सेल्स शेल मैन राइज स्पीकिंग परवर्स थिंग टू ड्रॉ अवे डिसाइपल्स आफ्टर देम,
Therefore, watch and remember by the space of 3 years, 3 साल सेवा की पलूस ने इस कलीसिया में. और उसके बाद पलूस ने यहां पे किसे पास्टर ठहराया? तिमोथियस को. तिमोथियस के बाद यहां पे कौन पास्टर था? ओनिसिमस, फिलमन की पत्री में जिसका जिक्र है. बहुत जबरदस्त कलीसिया थी. यीशु मसीह की माता मरियम यहीं आके रहती थी यूहन्ना के साथ. यीशु मसीह की माता मरियम का घर का खंडर मिलेगा आपको अगर आप जाएंगे. ये टर्की में है सारी चर्चेज, अब यू कैन गो एंड सी देम. रूइंस मिलेंगे आपको. यूहन्ना और यीशु मसीह की माता मरियम वहीं रहते थे. यरूशलेम के कई प्रभु के अद्भुत लोग यहां पे आके रहने लगे थे. और देखिए इतनी जलाली अद्भुत कलीसिया का पतन कैसे हुआ, जिसे अपलूस के द्वारा शुरू किया गया. ये कलीसिया उन 12 जवानों के द्वारा स्थापित की गई जो भूखे थे प्रभु के, जिन्हें पवित्र आत्मा से यहोवा ने भर दिया था. ये वो कलीसिया है जिसमें यरूशलेम की कलीसिया का रेमिनेंट आके बसा. ये वो कलीसिया है भाई और बहनों जहां पे परमेश्वर के लोग बहुत भूखे प्यासे थे. और वो कलीसिया जहां पे एक बहुत बड़ा आत्मिक बेदारी आई और यरूशलेम की कलीसिया के दिग्गज लोग यहां पे आके रहने लगे. पलूस जैसा दास यहां पे ठहरा जिसने इसकी स्थापना की, और तिमोथियस और निसमस और यूहन्ना प्रभु का दास भी यहीं पे रहा. लेकिन देखिए इस कलीसिया का पतन क्यों हुआ? क्या कहते हैं प्रभु? प्रभु कहते हैं कि तू गिर गया है. आपको मालूम गिरना क्या है? हाउ डिड दे फॉल? गिर कैसे गए? क्योंकि इन्होंने जो पहले काम करते थे ना प्रभु के लिए वो छोड़ दिए. हमारे सबकी ट्रेजेडी ये है, जो पहले आपके अंदर लगन थी प्रभु के लिए, पहले आपके अंदर जो प्यास थी, भूख थी कलाम की, प्रार्थना की. आप दिन में पता नहीं कितनी बार छिप छिप के प्रार्थना करते थे, आंसू बहते थे आपकी आंखों से. आप अपने शरीर को, अपनी आत्मा को और अपने प्राणों को पवित्र रखते थे प्रभु के आगे. अगर कोई बुरा ख्याल, अगर कोई गंदा ख्याल आता था, कितनी बार लहू से धोते थे अपने आप को, कलाम पे मनन करते रहते थे, कलाम को मेमोराइज करते थे, बोलते थे वचन को. और आपके दिल में होता था लोगों को जाके यीशु मसीह की गवाही दी जाए, लोगों को प्रभु के बारे में बताया जाए. और आपका दिल करता था भजन गाएं बैठ के, हालेलुया, म्यूजिक बजे और आप गीत गाएं, प्रभु की आराधना करें. आप परमेश्वर के सच्चे कलाम के भूखे और प्यासे होते थे. लेकिन धीरे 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 झूठे शिक्षक आए आपके जीवन में, झूठे नबी आए आपके जीवन में, झूठे पापा डैडी आए आपके जीवन में. ट्विस्ट किया उन्होंने कलाम को, क्रुकड कलाम दिया आपको, क्रुकड कलाम, सच्चा कलाम नहीं मिला. जैसे आप जंक फूड खाएंगे तो आपके शरीर में बीमारियां पैदा होंगी, डायबिटीज, हार्ट डिजीज, तरह तरह के रोग आपके शरीर में पैदा होंगे, क्योंकि आप जंक फूड खा रहे हैं, अच्छा भोजन नहीं खा रहे. ऐसे आपकी आत्मा में बीमारियां पैदा हुई. ये कलीसिया गिरी, प्रभु कहता तू गिर गया. क्यों? क्योंकि प्रभु के दास ने कहा भेड़िए आ जाएंगे, फॉल्स अपोस्टल आएंगे, फॉल्स टीचर्स आएंगे, फॉल्स प्रॉफिट आएंगे, फॉल्स पापा डैडी आएंगे और कलीसिया को भटका देंगे, सच्चा कलाम नहीं देंगे. वो एक ट्रैक पे खींच लेंगे, बीजो ते वड्डो, बड्डा मीन बड्डी बरकत, पैसा भी जो बड्डो पैसा भी एक ही तरफ खींच के ले जाएंगे. पौलुस कहता है मैंने तुम्हें पूरे 3 साल दिन और रात होल काउंसिल ऑफ गॉड दी है. प्रेरितों के काम 20 अध्याय पढ़िएगा, पूरे का पूरा कलाम सिखाया है, एक कलाम का एस्पेक्ट नहीं सिखाया. हालेलुया. प्रभु क्या कहता है? कहता है कि मैं तेरे चिराग को हटाने वाला हूं. तू गिर गया है, क्या कहता है प्रभु यहां पे? तू गिर गया है, तौबा कर और वही काम कर जो तू पहले करता था. भाई और बहनों सुन लो, जैसे आप जब प्रभु में आए थे ना दुआ करते थे, सच्चे दिल से प्रभु के खोजी थे, प्रार्थना करते थे, भूख लगती थी प्रार्थना की, अंधेरे उठते थे प्रभु को ढूंढते थे, सड़कों पर जाके लोगों को पर्चे भी देते थे, प्रभु की गवाही देते, वही काम करना शुरू कर दीजिए. निकल आइए झूठे नबियों के झुंड से बाहर, झूठे प्रॉफिट, झूठे पापा डैडी, झूठे अपोस्टलों के झुंड से बाहर निकल आइए. वरना सुन लीजिए ये वचन,
प्रभु कहता अगर तू तौबा नहीं करेगा और वही काम नहीं करेगा जो तू पहले करता था, आई विल कम अन टू यू, पांचवा वचन पढ़े, मैं आऊंगा तेरे पास, लेकिन मैं तेरे पास सुख सांद में नहीं आऊंगा, भलाई करने नहीं आऊंगा तेरी। प्रभु कहता आई विल कम अन टू दी क्विकली, मैं तेरे पास आऊंगा और क्या करूंगा, मैं आके आई विल रिमूव योर कैंडल स्टिक, वो जो सात चिराग जलते हैं ना तेरे, उन्हें हटा दूंगा। ये सात चिराग जल रहे हैं एफेसस की कलीसिया के, जल तो रहे हैं, खड़ रखे तो हैं, लेकिन रोशनी नहीं है इसमें, ये बुझ गए हैं। बुझे चिराग यीशु मसीह को पसंद नहीं। अगर आपके अंदर जो ज्योति जलती है ना यीशु मसीह की, अगर वो बुझ गई है तो यीशु मसीह हटा देगा उस चिराग को। ये वो कहता अपने वचन में, वो मत्ती 5:16 में कहता लेट योर लाइट शाइन बिफोर मैन, तेरी रोशनी मनुष्यों के आगे चमके ताकि वो तेरे काम देखें, जो काम तू पहले करता था वो तेरे काम देखें और तेरे पिता की महिमा करें जो स्वर्ग में। कहां है वो काम, सच्चे काम, सच्चाई के काम? कितना झूठ, कितना फरेब सेवकाई में आ गया अब, कितनी बनावटी दिखावटी सेवा है फेसबुक पे लोगों को दिखाने के लिए, लोगों से पैसे ऐंठने के लिए, कितना झूठा काम है बताइए मुझे। कहां है वो सच्ची सदाकत की पवित्रता की गई सच्ची सेवा? इट्स ऑल अबाउट मनी मनी मनी, लस्ट एंड ग्रीड फॉर मनी। प्रभु कहता है तेरी रोशनी चमके। अगर आपके घर में एक बल्ब लगा है और रात आती है आप बटन दबाते और बल्ब जलता नहीं है, वो बल्ब फ्यूज है, तो क्या करते हैं आप? उसे संभाल के रखते हैं, उसे वहीं लगा रहने देते हैं? आप बल्ब को हटा देते हैं क्योंकि वो रोशनी देना बंद कर गया है। यीशु मसीह कहता मैं हटा दूंगा तुझे क्योंकि तू रोशनी नहीं दे रहा है। सुन लीजिए ध्यान से ये वचन, बहुत तेरों के कैंडल स्टिक हटाए जा रहे हैं, मैं आत्मा में देख रहा हूं, बहुत तेरों के क्षमादान प्रभु हटा रहा है, कई कलीसियाओं के क्षमादान प्रभु हटा रहा है, जहां पे प्रभु का राज्य नहीं है, जहां पे इंसान का राज्य है, जहां पे प्रभु के नाम पे बिजनेस कारोबार किया जाता है, प्रभु वो क्षमादानों को हटाने जा रहा है। वो कह रहा है मैं आऊंगा और वो क्षमादान हटा दूंगा। ये क्षमादानों में जैतून का तेल डाला जाता है सुबह और शाम, लेवी व्यवस्था में लिखा है, सुबह और शाम इन्हें साफ किया जाता है, इनके अंदर तेल डाला जाता है जैतून का खालिस तेल, इनकी रोशनी जलती रहती है 24 घंटे 24/7 आपकी ज्योति जलनी चाहिए। अगर आपका चिराग आपकी ज्योति नहीं जल रही, ये ज्योति दूसरों को रोशनी देने के लिए है, ये ज्योति लोगों को यीशु मसीह की ओर खींचती है। वचन में लिखा मत्ती 5:16 में, लोग देखेंगे तुम्हारे भले काम। ये ज्योति है परमेश्वर के भले काम जिसके लिए हमें पृथ्वी पर रखा गया है। आपको मालूम यूहन्ना 8:12 में यीशु मसीह पहले कहते हैं मैं जगत की ज्योति हूं, आई एम द लाइट ऑफ द वर्ल्ड, बाद में यीशु मसीह हमें कहते हैं कि तुम जगत की ज्योति हो, हम पृथ्वी का नमक है और हम पृथ्वी की ज्योति है। हालेलुया। इफिसियों 5:14 में प्रेरित पौलुस कहता है, क्या कहता है इफिसियों 5:14 में, इसी पत्री में कहता है उठ सोने वाले, मुर्दों में से जाग। ये मुर्दा कलीसिया है। इफिसियों की पत्री 5:14 वचन पढ़ लें, इफिसियों 5:14, ये इफिसस की कलीसिया है, उसी के नाम ये पत्री लिखी गई है, उसी का जिक्र प्रेरितों के काम 19:20 में है। कहता है मुर्दों में से जाग उठ, मर गई है ये कलीसिया। इफिसियों 5:14 कहता मुर्दों में से जाग उठ, अगर तुम मुर्दों में से जागेगा तब मसीह की ज्योति फिर तेरे ऊपर चमकेगी। भाई और बहनों, वो काम नहीं है कलीसिया के अंदर, वो भूख प्यास नहीं है। मैं पास्टरों का जीवन भी देख रहा हूं, जैसे पहले थे ना जब आए थे प्रभु, वो भूख प्यास नहीं है। पहले पासवानों का एजेंडा होता था डेड को रेज करना, मुर्दों को जिंदा करना, टू रेज द डेड। अब एजेंडा है टू रेज द फंड्स, पैसे रेज करना। क्या कहता है प्रभु यहां पे 5 वचन में? प्रभु कहता है आई विल कम एंड आई विल रिमूव दाई कैंडल स्टिक आउट ऑफ दिस प्लेस एक्सेप्ट यू रिपेंट। एक ही शर्त है, प्रभु कहता है अगर तू तौबा नहीं करेगा। कलीसिया को कह रहा है सामूहिक तौर पर,
पासवानों और लीडरशिप को कह रहा है तौबा कर लो, तुम्हारे अंदर से कोई रोशनी पैदा नहीं हो रही, तुम्हारी रोशनी खत्म, तुम गुल चिराग हो, रोशनी नहीं दे रहे तुम। बाहर से दिखावा बहुत है, बहुत बढ़िया प्रचार करते हो, बहुत बढ़िया गाते हो, साजो साजो सामान लेके पूरा प्रोग्राम कर लेते हो, लेकिन तुम्हारे अंदर रोशनी नहीं है। और मैं आ रहा हूं और मैं तुम्हारा कैंडल स्टिक हटाने वाला हूं। हालेलुया। आपको मालूम ये रोशनी क्या है भाई और बहनों? प्रभु जिस रोशनी की बात करता है, प्रभु कहता है तुम्हारा शमादान हटा दूंगा, क्योंकि वो सात चिरागों में सात रोशनियां जल नहीं रही हैं, वो बुझ गए हैं सात चिराग। क्या है ये रोशनी? 119 जबूर पढ़े मेरे संग, 119 जबूर पढ़िए जल्दी से, और उसका 115 आयत, 119 जबूर की 115 आयत सुने क्या लिखा है यहाँ पे। 115 नहीं, 105 पढ़ेंगे, 119 जबूर की 105 आयत सुने क्या लिखा है। Thy word is lamp unto my feet and light unto my path. तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए तो चिराग है, पर मेरे राहों की रोशनी है। ये रोशनी क्या है भाई और बहनों? ये रोशनी है टोरा, द वर्ड ऑफ द लॉर्ड, जिंदा कलाम जो आपके अंदर वास करता है, जिंदा कलाम जो डेली आप अपने अंदर फीड करते हैं, डेली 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 ये जीवित कलाम स्वर्ग से उतरता है मन्ना रोज, उस मन्ने को आपने डेली अपने अंदर डिपॉजिट करना है। परमेश्वर का जिंदा कलाम जो ये आपको मालूम, परमेश्वर का कलाम जब आता है स्वर्ग से तो क्या करता है, पढ़िएगा ध्यान से इब्रानियों की पत्री 4:12, परमेश्वर के कलाम का काम क्या है सुने ध्यान से। वहां पे लिखा द वर्ड ऑफ द लॉर्ड इज क्विक एंड पावरफुल एंड शार्पर देन एनी डबल एज्ड सोर्ड। परमेश्वर यहोवा का कलाम क्विक है, जीवित है, जीवित है। क्विक का मतलब ओरिजिनल ग्रीक वर्ड है, परमेश्वर का कलाम क्विक का मतलब है, ऐसा परमेश्वर के कलाम की कुदरत है, जब ये आएगा मुर्दों को जिंदा करेगा। परमेश्वर का कलाम क्विकनिंग स्पिरिट है। यीशु मसीह कहते हैं यूहन्ना रचित सुसमाचार 6:63 में यीशु मसीह कहते हैं जो वचन मैं बोलता हूं वो आत्मा है और जीवन है। हालेलुया। न्यूमा जोए ग्रीक वर्ड है, न्यूमा जोए आत्मा है और जीवन है। ये जीवन कौन सा है? बाइबल में जीवन के लिए दो शब्द हैं, एक है बायोस, जहां से अंग्रेजी का शब्द निकलता है बायोलॉजी। बायोलॉजी मतलब शारीरिक जीवन जो आपको आपकी मां की कोख में मिला है, आपके माता और पिता के मिलाप से, यह है बायोस। ये जीवन समाप्त हो रहा है, लेकिन प्रभु यीशु कौन सा जीवन की बात करते हैं? यूहन्ना 6:63 में यीशु मसीह कहते हैं जो शब्द मैं तुमसे बोलता हूं वो आत्मा और जीवन है। आत्मा के लिए ग्रीक वर्ड है न्यूमा, और जीवन के लिए वर्ड है जोए। ये जोए क्या है? ये गॉड काइंड लाइफ है, जो जीवन यहोवा जी रहा है स्वर्ग में, जो जीवन यीशु मसीह जी रहा है, जो जीवन पवित्र आत्मा के अंदर है, पिता पुत्र पवित्र आत्मा के अंदर पारलौकिक जीवन है। ऐसा जीवन है जो ना तो कभी शुरू हुआ ना कभी खत्म होगा, इसलिए इस जीवन को कहते हैं अवधि जीवन, अनंत जीवन, हमेशा की जिंदगी। ये जिंदगी कभी शुरू नहीं हुई, ये जिंदगी कभी खत्म नहीं होगी। यीशु मसीह के कलाम में ये जीवन है, अनंत जीवन है। हालेलुया। तो जब यीशु मसीह का कलाम आता है आपकी इस बायोस में, आपके ये जो शारीरिक जीवन है इसके अंदर घुसेगा आके अनंत जीवन। इब्रानियों 4:12 में कहता है परमेश्वर का कलाम क्विक है, परमेश्वर का कलाम मुर्दों को जिंदा कर देता है, जिसे छूता है वो जी उठता है। हालेलुया। परमेश्वर का कलाम उतर रहा है, खुदा का खादिम इजिकियल हड्डियों की वादी में खड़ा है, दूर दूर तक नजर उठा के देखें हड्डियां ही हड्डियां हैं। वो इज़राइल का घराना है, इज़राइल के घराना हड्डियां क्यों बनाए? क्योंकि उन्होंने यहोवा को छोड़ दिया है, यहोवा की वाचा को तोड़ दिया है। वो गैर कौमों जैसे गंदे काम करते हैं, वो मूर्तियों की, वो गैर कौमों के छिनाले के काम करते हैं। उन्होंने बालीमों की और ग्रोव की पूजा की है, उन्होंने बाल और अश्तरोत की पूजा की है, उन्होंने आकाश के गणों को पूजा है। यहोवा ने उन्हें त्याग दिया है और दूर दूर तक वो हड्डियों की घाटी बन गए, एक तराई बने पड़े हड्डियों की।
तब खुदावंद कहता अपने नबी से नबूवत कर, और वो क्या करता है, खुदावंद का कलाम बोलता है, यहोवा का कलाम स्वर्ग से आता है और नबी यहोवा के कलाम को हड्डियों पे रिलीज करता है। जरा कल्पना करें कि दूर तक मीलों मील तक एक तराई है, उसमें सूखी हड्डियां हैं, कहीं खोपड़ी पड़ी है, कहीं बाजू की हड्डी है, कहीं टांग की हड्डी है, कहीं रीढ़ की हड्डी पड़ी हुई है, कहीं छाती का पिंजर पड़ा है, दूर दूर फैली हुई हड्डी है। जब खुदावंद का कलाम आता है, जब खुदावंद का रूह उतरता है, हर एक हड्डी अपनी हड्डी से मिलना शुरू कर देती है। डीएनए, हड्डी का मतलब है डीएनए, आरएनए, परमेश्वर का कलाम डीएनए और आरएनए को, भाई और बहनों, कहीं भी बिखरा क्यों ना पड़ा हो, जीवन समाप्त क्यों ना हो चुका हो, हड्डियों के स्वरूप में क्यों ना ढल चुका हो, जिंदगी का नामो निशान क्यों ना हो वहां पे, जब खुदावंद का कलाम आएगा, जब खुदावंद का जिंदा रूह आएगा, हड्डियों में जान आएगी, क्योंकि परमेश्वर का कलाम क्विक है। इब्रानियों 4:12 में लिखा है परमेश्वर का कलाम जिंदा, जिंदा का मतलब केवल अपने आप में जिंदा नहीं है, जहां पे परमेश्वर का कलाम आएगा वहां पे मुर्दा चीजें जी उठेंगी। ये है परमेश्वर के कलाम की खासियत। जब खुदावंद का सच्चा खादिम, सच्चा काहिन खुदावंद के कलाम को लेकर आएगा, भाई और बहनों, मुर्दा चीजों में जीवन आना शुरू होगा। ये है पहली निशानी खुदावंद के कलाम की। कलाम क्विक है, जीवन देने वाला, पावरफुल है, सामर्थ्य भरा है। The word of the Lord is quick and powerful. और तीसरी बात क्या लिखी है, दोधारी तलवार से तेज है, ये काटेगा पहले आके। जब काटता है ना कलाम, तो लोगों को मिर्ची लगने लगती है, भागते हैं फिर पादरी भी सच्चे कलाम से, क्योंकि जो प्रभु का सच्चा तालिब है, जो प्रभु का सच्चा खोजी है, भूखा और प्यासा है, उसको वो कलाम से चिड़, उसको कलाम से ठोकर नहीं लगेगी। वो अपने आप को हलीम करके कलाम को ले लेगा। जब कलाम आएगा, उसके जीवन का, जीवन की शक्ल दिखाएगा, आईना है कलाम। जब आईने में उसको शक्ल दिखेगी ना, अपने पाप, बदकारियां, गंदे काम, वो तो गोडे टेकेगा और तौबा कर लेगा, लेकिन जिसके अंदर घमंड होगा वो ठोकर खाएगा। ये काम ऐसा कलाम ऐसा काम करता है, क्विक एंड पावरफुल, शार्पर देन एनी डबल एज्ड सोर्ड। दोधारी तलवार नहीं है कलाम, दोधारी तलवार से भी चौका है, दोधारी तलवार कुछ नहीं इसके आगे। और ये करता क्या है, ये आपको काटता है, सुन लो, गुदे गुदे को, बंद बंद को, ये आपकी बॉडी है, गुदा गुदा बंद बंद, फिर आपकी आत्मा को काटता है और आपकी सोल को, आपकी जो जान है ना, सोल और आपकी आत्मा दोनों मिंगल हो चुकी है एक दूसरे के संग। कलाम आके अलग करेगा उन्हें, ताकि आपको पता लगे आपकी जान क्या कह रही है और आपकी आत्मा क्या कह रही है, और आपको दिखाई दे आपके शरीर की ख्वाहिशें क्या है। मैं यहोवा के आगे कई बार रात रात बैठता हूं और कलाम आता है मेरे पास, मैं देखता हूं कैसे कलाम मुझे काट रहा है। मुझे अपनी तीनों डिमेंशन दिखाई देती है, अपनी जान भी दिखती है, अपनी आत्मा भी दिखती है, और अपनी देह भी दिखती है। ये तीनों को अलग करता है कलाम। हालेलुया। और फिर क्या लिखा है, एंड इज अ डिसर्नर ऑफ द थॉट्स। इंसान के अंदर जो गुप्त बातें छिपी हुई है ना गहराई में, कलाम उन्हें क्या करता है, प्रकट करता है। और गुदे गुदे को, गुदा गुदा क्या है, ये बोन एंड मैरो, बोन मैरो। कलाम आपको मालूम जब आएगा तो आखिरी जगह क्या है इसकी, आपके अंदर ठहरने की। कलाम यहोवा ने भेजा, ये आपके अंदर आके ठहर जाएगा, कहां ठहरेगा बताइए, आपकी हड्डियों के अंदर। कभी आपने मीट तो खाया होगा, मोस्टली लोगों ने, कई बार लोग वो हड्डी खाते हैं ना बकरे की, उसकी हड्डी को खाने के बाद उसे चूसते हैं, उसमें से एक बड़ा अच्छा सा लिक्विड मटेरियल सा निकलता है, वो होता है बोन मैरो, उसे कहा जाता है बोन मैरो, बोन मैरो। वहां पे भी डीएनए वास करता है बोन मैरो में। सुनिए, फॉर द वर्ड ऑफ गॉड इज क्विक एंड पावरफुल एंड शार्पर देन एनी टू एजेड सोर्ड, पियर्सिंग इवन टू द डिवाइडिंग असंडर ऑफ सोल एंड स्पिरिट। असंडर करेगा, अलग अलग करेगा आपकी जान को और आपकी आत्मा को, एंड ऑफ द जॉइंट एंड मैरो, जोड़ों को और मैरो को, ये बोन मैरो है,
अलग अलग करेगा, एंड इज अ डिसर्नर ऑफ द थॉट्स एंड द इंटेंट्स ऑफ हार्ट, दिल को भी अंदर से छेदेगा, दिल और आपकी जो कॉन्शियंस है, विवेक है, विवेक के अंदर घुसेगा, और परमेश्वर का कलाम आपकी हड्डियों के अंदर जो बोन मैरो है वहां जाके वास करेगा। यह है सच्चे कलाम का काम। सच्चा कलाम केवल आपके ब्रेन में नहीं आएगा, थोड़ा सा आपके अंदर घुसेगा। हालेलुया। तो प्रभु एफेसस की कलीसिया को वार्निंग दे रहा है कि मैं क्षमादान हटा दूंगा, वो बल्ब हटा दूंगा तेरा, क्योंकि तेरा बल्ब तो फ्यूज है, रोशनी तो दे ही नहीं रहा। आपकी गाड़ी के आगे हेडलाइट लगी है, बहुत खूबसूरत है। आप कहें जी LED या फलाना है ढिमका है, पर उनका फायदा क्या अगर रात को रोशनी न दे? क्या आप गाड़ी चला सकोगे? कभी नहीं। प्रभु कहता है मैं आके तेरे लैंप स्टैंड को हटाऊंगा। हिब्रू वर्ड है मनोरा, ग्रीक वर्ड है लुकनिया, मैं तेरे लुकनिया को हटा दूंगा। इसलिए क्या कहता है प्रभु? प्रभु कहता है तौबा कर। हालेलुया। तौबा कर और लौट आ मेरे पास, तौबा कर और उन सब बातों को दोबारा से करना शुरू कर जो तू तब करता था जब नया नया मसीह में आया था, वो करना शुरू कर। मैं आज आपको 10 बजे इसमें से और गहरी बातें आपको बताऊंगा। प्रभु क्या कहता है यहां पे? प्रभु कहता है 6 वचन में Revelation 2:6 में, बट दिस दाव हैज दैट दाव हेटेस्ट द डीड्स ऑफ द निकोलटियंस। निकोलइयों के काम क्या है? ये निकोलइयों की शिक्षा चलती थी इस कलीसिया में। निकोलइयों की शिक्षा क्या है? ये गंदी शिक्षा थी, शैतानी शिक्षा थी, जिसने कलीसिया का बेड़ा गर्क किया। ये निकोलइयों की तालीम क्या है? ये मैं आज आपको 10 बजे बताऊंगा। हालेलुया। तो भाइयों बहनों, कलाम आएगा और आपकी हड्डियों में, और हड्डियों में जो बोन मैरो है वहां पे आके बसता है कलाम। हालेलुया। पहला यूहन्ना 1:7 में क्या लिखा है? वहां लिखा है अगर हम ज्योति में चले जैसे परमेश्वर ज्योति है, तब यीशु मसीह का खून हमें सब पापों से शुद्ध करता है। आपको मालूम, बहुत सारे विश्वासी यीशु मसीह के खून को पुकारते हैं, यीशु मसीह के खून की सहायता मांगते हैं, लेकिन यीशु मसीह का खून उनके जीवन में काम नहीं कर रहा है। यीशु मसीह का खून उनके पाप नहीं धो रहा है। यीशु मसीह का खून उनके बंधन और जुए नहीं तोड़ रहा है। यीशु मसीह का खून बहता है हमारी नस नस रग रग में और हमें इलाही शिफा देता है, हमें शैतान के ऊपर विजयी जीवन देता है। आप यीशु मसीह के खून के बगैर शैतान को कभी नहीं जीत सकते, कभी नहीं। जरूरत नहीं आपकी, जीत जाओ आप। यीशु मसीह के लहू के द्वारा, यीशु मसीह का खून तब काम करेगा जब यीशु मसीह के संग आपका जीवन ठीक है। पढ़ ले 1:7, वहां पे लिखा इफ वी वॉक इन द लाइट एज इवन ही इज लाइट, अगर हम ज्योति में चले जैसे प्रभु ज्योति है। ज्योति, ज्योति समझ रहे हो? आपके अंदर 7 चिराग जलने चाहिए। अगर आपके अंदर ये 7 चिराग नहीं जल रहे, प्रभु कहता है कि मैं तेरे क्षमादान को हटाने आ रहा हूं। इफिसियों की पत्री 2:5-6 में, सॉरी रेवलेशन प्रकाशित वाक्य 2:5 में प्रभु कहता है मैं आ रहा हूं तेरा क्षमादान हटाने आ रहा हूं, क्योंकि तेरा क्षमादान रोशनी नहीं दे रहा है। रखा तो है, दिखावा तो है, अडंबर तो है, पर ज्योति नहीं है, जीवन नहीं है, वो काम नहीं है। मैं हटाने आ रहा हूं तुझे। और मैंने आपको बताया ये ज्योति क्या है? ये ज्योति है परमेश्वर के लिए प्यार, अहावा, हिब्रू में अहावा और ग्रीक भाषा में अगापे। परमेश्वर के लिए प्यार पैदा करेगी ज्योति, और एक दूसरे के लिए प्यार पैदा करेगी। ये कलीसिया प्यार से डिपार्ट हो गई, प्रेम नहीं रहा इनके अंदर। हालेलुया। ये रोशनी है लव, अगापे, ये रोशनी है अहावा। तो प्रभु क्या कहता है? कहता अगर हम रोशनी में चलेंगे, ये 7 चिराग हमारे अंदर जल रहे हैं क्योंकि प्रभु यीशु मसीह रोशनी है, तब यीशु मसीह का खून काम करेगा आपके अंदर। बहुत मसीहों के अंदर यीशु मसीह का खून काम नहीं कर रहा है। सुन ले कान खोल के, आप लहू को पुकारते हो, लहू आपकी इमदाद नहीं करता, लहू आपको धोता नहीं, लहू ने काम करना बंद कर दिया है। लहू तब काम करेगा जब आपके अंदर ये 7 चिराग जलेंगे।
रोशनी जलेगी, तब खून काम करेगा। आपको मालूम इफिसस की कलीसिया खंडर में क्यों बदल गई? इफिसस की कलीसिया में बड़े बड़े पासवान थे। इफिसस की कलीसिया की शुरुआत प्रेरितों के काम 19 अध्याय पढ़िए, 12 जवान थे भूखे प्यासे, वो प्रभु के खोजी थे, उनके ऊपर संत पलूस, वो अपलूस के द्वारा उन्होंने प्रभु को जाना, लेकिन वो पवित्र आत्मा को नहीं जानते थे। पलूस के द्वारा उन्हें पवित्र आत्मा मिला। उन 12 जवानों ने प्रार्थनाएं की, मेहनत की, संत पलूस वहां पे जाके 3 साल रहा और उसने पूरा कलाम सिखाया, लिखा होल काउंसिल ऑफ गॉड। बीजो ते वड्डो नहीं सिखाया अकेला, बड़ा अमीन बड़ी बरकत नहीं सिखाई उसने अकेली, परमेश्वर के कलाम को तोड़ मरोड़ के लोगों से पैसे नहीं निकलवाए उसने। कहता मैंने कैसे तुम्हारे अंदर सेवा की, पढ़ लीजिएगा प्रेरितों के काम 20 अध्याय उसके 18 वचन से पढ़िए, आप देखें क्या कहता संत पौलुस। कहता मैंने आंसू बहा बहा के दिन और रात तुम्हारे बीच में मेहनत की है, घरों घरों में जाके कलाम सिखाया है और पूरा कलाम सिखाया, पूरा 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 कलाम, अपने मतलब के लिए मलाकी 3:10 नहीं, अपने मतलब के लिए एक दसवंद ले आओ, अपने मतलब के लिए अगुओं के अधीन रहो, केवल एक ही आयत नहीं सिखाई, इब्रानियों 13 अध्याय में से पूरा कलाम सिखाया। लेकिन संत पलूस कहता है वो आत्मा में देखता है कि भेड़िए आने वाले हैं, कहता मेरे जाते भेड़िए आएंगे, ये भेड़िए हैं झूठे नबी, ये भेड़िए हैं झूठे शिक्षक, ये भेड़िए हैं झूठे प्रेरित, ये भेड़िए हैं झूठे पापा डैडी, जिनके पास यहोवा का कलाम नहीं है, जिनके अंदर यहोवा की ये सच्ची रोशनी नहीं जलती, जो कलाम को तोड़ते और मरोड़ते हैं और अपने मकसद के लिए लोगों को क्रुकड कलाम सिखाते हैं, परमेश्वर के कलाम को वाटर डाउन करते हैं, शुगर कोटेड गॉस्पल देते हैं लोगों को। हालेलुया। तो प्रभु क्या कहता है? कहता है अगर तुम रोशनी में, अगर तुम्हारे अंदर रोशनी है तब खून काम करेगा, वरना खून काम नहीं करेगा। परमेश्वर की रोशनी, मैंने बताया परमेश्वर का कलाम है। वो जो 10 कुआरियां थी उनमें से 5 बुद्धिमान क्यों थी और 5 मूर्ख क्यों थी? 5 की कुप्पियों में तेल नहीं था। ये कुप्पी है आपका शरीर, ये बदन, अगर तेल नहीं है तो रोशनी नहीं है। रोशनी तेल के संग कनेक्ट है, तेल है पवित्र आत्मा की हजूरी। हालेलुया। उनके पास तेल नहीं था। हालेलुया। और रोशनी, तेल नहीं तो रोशनी नहीं। प्रभु ने कहा था मनोरा के अंदर सुबह भी तेल डालना है और शाम को भी तेल डालना है, तो आधी रात को दूल्हा आया, इसका मतलब उन्होंने शाम का तेल नहीं डाला, सुबह का तेल था उनके पास, शाम का तेल नहीं डाला उन्होंने, इसलिए उनके चिराग बुझ गए। उनके जब चिराग बुझ गए उनके पास रोशनी नहीं थी। तो प्रभु कहता है मैं तेरा क्षमादान हटा दूंगा क्योंकि तेरे क्षमादानों में रोशनी नहीं है। प्रभु कहता है कि तुम्हारे, तुम पहाड़ पे बसा हुआ नगर हो, तुम्हारी रोशनी फैलनी चाहिए। प्रभु कहता है लोग तुम्हारे भले कामों को देखें और मेरे पिता की जो स्वर्ग में है वो महिमा करें। मत्ती 5:16 में तुम्हारी ज्योति चमके, प्रभु कहता है हमारी ज्योति चमकनी चाहिए, सच्ची ज्योति। अगर ज्योति नहीं है तो आपके अंदर अंधकार है, आपके अंदर प्रेम नहीं है प्रभु के लिए, आपके अंदर प्रेम नहीं है एक दूसरे के लिए। देख लें आप कलीसिया का कितना बुरा हाल है, एक दूसरे के लिए प्रेम नहीं है कलीसिया में, मतलब का प्यार है पास सब सब लोगों में। मैं देखता हूं बहुत से पासवानों को मतलब का प्यार है, वो कहता है मैं प्रेज द लॉर्ड आपकी तारीफें करता हूं, आपके लिए अच्छी अच्छी बातें बोलता हूं, आप मुझे अपनी कन्वेंशन में बुलाइए, फिर जब मैं कन्वेंशन करूंगा मैं आपको बुला लूंगा, आप मेरे लिए अच्छी अच्छी बातें बोल देना आके, ये है बस। आप मेरी कलीसिया को सिखाना जी दसवंद दो ते मैं तुहाडी कलीसिया नूं आके सिखाऊंगा दसवंद दे दियो, ये है कई पास्टरों का हाल। तो मेरी पीठ खुजली कर दो, मैं तुम्हारी पीठ की खुजली करूंगा। जो सच्चे कलाम देने वाले हैं, सच्चे नबी हैं, सच्चे खुदा के प्रेरित हैं, उन्हें नहीं बुलाना। डर है ना अंदर, डर है। प्रभु लेखा लेगा उन सेवकों से जिन्होंने दरवाजा बंद किया उन लोगों के लिए कि उन्हें सच्चा कलाम ना मिले,
प्रभु उनसे लेखा लेगा, प्रभु लेखा ले रहा है। मैं देख रहा हूं अपनी आत्मा में बहुत सारे क्षमादान हटाए जा रहे हैं, बहुत सारे क्षमादानों को प्रभु कह रहा मैं हटाने जा रहा हूं, हटा दूंगा मैं उन्हें, क्योंकि उन्होंने मेरा काम किया ही नहीं, वो अपना काम किया उन्होंने। हालेलुया। तो हम बात करेंगे दोपहर 10 बजे, निकुलइयों की झूठी तलीम क्या है, कैसे निकुलइयों ने ठगा झूठी शिक्षा से, हम 10 बजे उसके ऊपर बात करेंगे। आइए अब हम प्रार्थना करें। खुदावंद, तेरा सच्चा कलाम राहों की ज्योति है, तेरा सच्चा कलाम उजियाला है खुदावंद, दीपक है हमारे लिए। और खुदावंद ये कड़वी बातें हैं लेकिन ये भलाई की बातें हैं। तू खुदावंद लोगों के दिल खोलना, जिनके ऊपर तेरा रहम है, तेरी कृपा है, कि वो तेरे सच्चे कलाम की ओर मुड़ें, तेरे सच्चे राहों पे चलें, और सेवक खड़े हों जो सच्ची सेवा करें, बनावटी पैसे इकट्ठा करने की, अपनी मशहूरी करने की, अपने आप को फेमस करने की नहीं, तुझे ऊंचा करने की सेवा करें खुदावंद। ऐसी कृपा कर खुदावंद उत्तरी भारत पे, हमारे देश पे, पृथ्वी के देशों पे, धरती की कलीसियाओं पे खुदावंद। खुदावंद मैं दुआ करता हूँ क्षमादान मत हटाना खुदावंद, बल्कि तौबा का अवसर दे खुदावंद, पश्चाताप का मौका दे, अवसर दे कि तौबा करें, वो पासवान भी करें, कलीसियाएं भी करें खुदावंद, ताकि तेरी ज्योति फिर चमके, तेरे चिराग जल उठे लोगों के अंदर खुदावन, तेरी मोहब्बत फिर से पोर आउट की जाए, फिर से वही काम करें लोग, जा के सड़कों पे तेरी मुनादी करें सच्चे सिंपल ढंग से खुदावन, अपने आप को बाबा, अपने आप को पापा डैडी, अपने अपने आप को इतना बड़ा मत बनाए, साधारण बन के खुदावन हम तेरा काम करें। हालेलुया। प्रभु जी अनुग्रह उंडेल अपने लोगों के ऊपर, सच्चाई को कबूल करने का फजल दे खुदावन। हालेलुया। मैं प्रभु जितने लोग इस समय ऑनलाइन है तेरा खून इन पे छिड़कता हूँ, जसवंत सिंह सुरिंदर, जसवीर सिंह सुरिंदर, जसवंत सिंह, जसवीर सिंह सुरिंदर, अमरजीत कौर, बहादुर सिंह आकाश, गीता एंड गीताज फैमिली लॉर्ड, अमनदीप कौर, बहादुर सिंह आकाश, सुरिंदर कौर, क्रिस्टोफर मैसी, विजय मसीह खोसला लॉर्ड, गुरप्रीत सिंह लॉर्ड जीसस ओवर चंद्र मोहन, लॉर्ड जीसस ऑफ नेजरेथ ओवर नैना ढिल्लन लॉर्ड, आई प्लीड योर ब्लड ओवर मीनू सूद, प्लीड योर ब्लड ओवर विजय कुमार, प्लीड योर ब्लड ओवर अजय सूरी, प्लीड योर प्रेशियस ब्लड लॉर्ड ओवर विनोद क्रिश्चियन फ्रॉम कैनेडा, प्लीड योर प्रेशियस ब्लड लॉर्ड जीसस ओवर राजेंद्र कुमार जॉन योर सर्वेंट लॉर्ड, प्लीड योर प्रेशियस ब्लड लॉर्ड ओवर अमनदीप कौर, प्लीड योर प्रेशियस ब्लड ओवर हरपाल सिंह बाजवा, प्लीड योर ब्लड ओवर पास्टर सतपाल सिंह, प्लीड योर ब्लड ओवर दानिश दानिश, प्लीड योर ब्लड लॉर्ड जीसस ओवर रवि प्रकाश गुप्ता, प्लीड योर प्रेशियस ब्लड ओवर रमन खान एंड रीना खान इज वाइफ लॉर्ड, प्लीड योर ब्लड ओवर आमिया बिंदु लॉर्ड, ब्लेस आमिया बिंदु, टच आमिया बिंदु लॉर्ड, दैट जेंटलमैन हु इज अ PhD हु केम टू हियर द गॉस्पल फ्रॉम योर सर्वेंट एज ही इज रीडिंग द न्यू टेस्टामेंट लॉर्ड, आई pray that you will open up the eyes of Amiya Bindu, you will draw him to you, and I pray for Mahesh Kumar, Lord, he has bought the air ticket for your servant to go to Delhi, reward him for the money that he sold in for my travels for Delhi, Lord, the air tickets for Delhi, bless that man, bless Mahesh Kumar, bless his sister Sabarwal, Lord, I plead your precious blood, I plead your precious blood, Lord, I pray for Manisha Singhi, bless her husband Aman Singhi, Lord, draw her husband to the foot of the cross, hallelujah, Lord, I pray for Tanuja Seth, I pray for Santosh Khanna, her mother, for her healing in the name of Jesus, I pray for Tanuja Seth's husband, Lord, in the name of Jesus, I pray for Geeta's husband, Mr. Prahlad, I cover him under the blood of the Lamb, hallelujah, Lord, I lift up Mr. Pavan Agarwal, sabhi milke dua karein, पवन अग्रवाल एक नया परिवार, अग्रवाल स्वीट्स उनका बिजनेस है, उनके लिए प्रार्थना करें, शैतान ने उन्हें बांधा, बहुत बड़ी उनकी शॉप है लेकिन विच क्राफ्ट से उनका सारा काम चला गया, वो प्रभु उनको अपनी ओर खींचे, लॉर्ड आई प्रे फॉर मिस्टर पवन अग्रवाल एंड हिज बिजनेस, दैट यू रिलीज हिज बिजनेस थ्रू द पावर ऑफ द ब्लड, दिस मॉर्निंग आई प्रे सेंड एंजल्स इन हिज शॉप लॉर्ड जीसस, लेट एवरीथिंग दैट द एनिमी प्लान्ड अगेंस्ट हिम बी डिसमेंटल्ड बाय द पावर ऑफ योर स्पिरिट, लॉर्ड वुड यू प्लीज सेव Mr. Agarwal's family for your kingdom. Hallelujah. Lord Jesus,
I pray for Tara Bansal, that your hand will be upon Tara Bansal. Bless Tara Bansal. Bless her household, I pray, in the name of Jesus. Lord, bless Surinder Kaur. Let your hand be upon her and upon her household. Lord, bless Santosh Khanna. Let your hand be upon Santosh Khanna, Lord Jesus. Lord, I pray for Anu Sood. Bless her. Bless her for the seed that she planted and reward her richly. Lord, I also pray for Mr. Chadda in Delhi. I speak your blessing over Mr. Chadda and his household in the precious name of Jesus of Nazareth. Lord, bless Monica Sabharwal. Bless Pooja Bisht, Lord. Let your hand be upon that woman. Let your Holy Spirit rest upon that woman. And Lord, that you would heal the family relationship in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, we also pray for Mr. Kakkad, Kakkad's family. We shared the gospel with them. Brother Lali shared the gospel, Lord. You will draw them to you. You will, Lord, open their eyes to your glory, Lord God. Lord, I pray for Ajay Suri's mother. Lord, strengthen and energize her. Hallelujah. Khudavand, hum tera dhanyavad karte hain. Tere jalali naam ki mehma karte hain. Lord, bless Brother Raman Khan. Bless his wife, Reena Khan. Bless their daughter in the name of Jesus. Bless the whole household, I pray. Dhanyavad ho. Hallelujah. Pray for Brother Vijay Kumar. Pray for your blessing over him, over Pastor Baldev Raj. Hallelujah. Tera dhanyavad ho. Khudavand, hum tere naam ki mehma karte hain. Tujhe chalal dete hain. Khudavand, tu azim hai. Hallelujah. Tu kudrat se bhara hai. Tere naam ki stuti gaate hain. Tujhe chalal dete hain, Khudavand. Yeshu Masih ke chalali naam ke vasila se. Amen. हालेलुया 10 o'clock हम फिर एक ऑडियो करेंगे और निकुलाइयों की शिक्षा के ऊपर मनन करेंगे. दूसरा एलिमेंट क्या था इस कलीसिया के पतन का, उस पे भी हम मनन करेंगे. हालेलुया. तो भाई और बहनों, अपनी ज्योति को जलाइए. आपके अंदर है ये शमादान, इसकी रोशनी पर ज्वलित करिए. सुबह भी इसमें तेल डालिए, शाम को भी तेल डालिए, दिन भर इसे साफ करते रहिए, प्रार्थना करते हुए और मनन करते हुए वचन पे. और आइए वो काम करें जो हम शुरू में करते थे प्रभु के लिए. हालेलुया. द लॉर्ड ब्लेस यू. जय मसीह की.